हेलो गाइज, कैसे हो सभी। मैं साई गोट फार्म से होगी। तो गाइज अभी जो आप सामने 3 ब्रीडर बच्चे देख रहे हो, 2 सिरोही नस्ल के है जो ब्रीडर हैं और एक है जो ब्लैक कलर में देसी नस्ल का है जो ये बच्चा है। काफ़ी अच्छी हाइट के और अच्छी है जो बॉडी की बनावट के काफ़ी शानदार तीनों है जो ब्रीडर बच्चे हैं। तीनों बच्चों की हाइट भी है जो काफ़ी शानदार है। अभी ये ये 2 बच्चे अदंत हैं और जो सिरोही नस्ल का एक बड़ा बकरा जो आप देख रहे हो, ये अभी 2 दांत हुआ है। और गाइज तीनों है जो बच्चों में मस्ती है जो चल रही है। काफ़ी शानदार अच्छी हाइट के और खूबसूरत है जो तीनों बच्चे हैं।